हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू पेरेंटिंग इंडिया। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इम्पॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि एज अ पेरेंट्स हम जानते हैं कि छोटे बच्चों को सर्दी ज़ुकाम कितनी जल्दी हो जाता है और हम कोशिश करते हैं कि उन्हें दवा ना देनी पड़े, घरेलू उपाय से ही उन्हें ठीक कर लिया जाए। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 4 सरल घरेलू उपाय बच्चे की सर्दी ज़ुकाम के लिए। ये चारों ही उपाय हम 0 से लेके 4-5 साल के बच्चे पे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, शुरू करते हैं ये वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारी सभी वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, शुरू करते हैं ये वीडियो। पहला उपाय है प्याज का रस। प्याज का रस बच्चों के लिए सर्दी ज़ुकाम में बहुत उपयोगी होता है। ये 2 दिन में ही बच्चों के सर्दी ज़ुकाम को एकदम ठीक कर देता है। प्याज का रस निकालने की विधि है कि एक प्याज लें मीडियम साइज़ का, उसे कद्दूकस कर लें और उसका रस निकाल लें। रस लगभग 1 चम्मच होना चाहिए। उसे गर्म कर लें और उसमें थोड़ा सा शहद मिला लें और बच्चे को पिला दें। अगर बच्चे की एज 6 मंथ से ज़्यादा है उस केस में। अगर बच्चे की एज 6 मंथ से कम है तो आपको प्याज का रस निकालना है और उसे हल्का गर्म करना है, उसे बच्चे के सीने पे लगा देना है। ऐसा आपको दिन में 2 बार करना है। आप देखेंगे कि 2 ही दिन में कितनी भी सर्दी खांसी जुकाम हो रहा हो बच्चे को बिल्कुल ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है लहसुन की 10 कली लें, उसे तवे पर सेक लें, उसकी पोटली बना लें, उससे बच्चे के सीने की सिकाई करें। ध्यान रखें पोटली ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए क्योंकि बच्चा जल सकता है, ज़्यादा गर्म होगी पोटली तो। पहले अपने हाथ पे चेक कर लें तभी बच्चे के सीने पे रखें। लहसुन में बहुत गर्माहट होती है, इससे बच्चों की बहुत जल्दी सर्दी खांसी ठीक हो जाती है और ये उपाय उस केस में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है जब बच्चे के बहुत ज़्यादा कफ अटक रहा है और बहुत खर खर की आवाज़ आती है, उसकी नाक से नाक एकदम बंद है, तो लहसुन की स्मेल से ही बच्चे की नाक खुल जाएगी और उसकी सर्दी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। ये उपाय भी आप न्यूबॉर्न से लेके 4-5 साल के बच्चे पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है सर्दी ज़ुकाम होने के केस में हमें लगता है कि बच्चा पहले से ही इतना परेशान है तो उसकी मालिश नहीं करनी चाहिए, पर ऐसा बिल्कुल ना करें। बच्चे की मालिश ज़रूर करें लेकिन उससे एक स्पेशल तेल यूज़ करें। वो तेल बनाने की विधि है, आप थोड़ा सा सरसों का तेल लें, उसमें 5-6 लहसुन की कली काट कर डाल दें और 1 चम्मच अजवाइन डाल दें और उस तेल को गर्म होने दें। तब तक गर्म होने दें जब तक लहसुन की कली ब्राउन ना हो जाए। फिर तेल को ठंडा होने दें, इसे छानकर किसी डिब्बे में रख लें और उसी से बच्चे की मालिश करें। आप देखेंगे कि बच्चे की सर्दी ज़ुकाम बहुत जल्दी ही ठीक हो जाएगा। और अगर आप बदलते मौसम में इस तेल से बच्चे की मालिश करेंगे तो बच्चों को सर्दी ज़ुकाम होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट है दिन में 2 से 3 बार बच्चों के हाथों और पैरों के नेल्स पर सरसों के तेल को हल्का गुनगुना करके लगाएं। इससे बहुत ही जल्दी बच्चों को आराम मिल जाता है और बच्चे की सर्दी ज़ुकाम एकदम ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, ये कुछ ऐसी हेल्पफुल टिप्स हैं जो आप न्यूबॉर्न बेबी से लेके 4-5 साल के बच्चे पे अप्लाई कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू दोस्तों।